गुरुदेव भगवान ने कहा जीवन में भले ही कितने ऊंचे पद पर रहो, 3 लोगों का अपराध मत करना, बोले सदैव विजय होगी। कि गौ माता, ब्राह्मण और स्त्री, बोले इन तीनों का अपराध मत करना, पग पग पर विजय मिलेगी। आजकल इन बातों को कहना राजनीतिक लोगों के जीवन में सांप्रदायिकता हो जाती है। अरे किसी एक पक्ष का जातिवाद का समर्थन कर रहे हैं, नहीं, सत्य यही है। जीवन में सब कुछ पाना चाहते हो तो साधु ब्राह्मण का सम्मान करो। भेष मात्र से भगवान मिल जाएंगे, और जो पाया है उसको खोना चाहते हो तो ब्राह्मणों का, साधुओं का, गाय का अपराध प्रारंभ कर दो, आपको पग पग पर गिरना पड़ेगा।